ओके, वेलकम यूट्यूब फैमिली। मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। देखिए ये जो है कटहल है, कटहल का अथी है, मिश्रा है। इसको हम बीज वाला हिस्सा कहते हैं। इसको निकाल कर फेंक देते हैं सब, लेकिन हम उसका सब्जी बनाए हैं। तरुआ है, हमारे यहाँ इसको मिश्रा कहते हैं। आप लोग पता नहीं क्या कहते हैं, मेरे कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा लिखकर। सबसे पहले हम आपको बताते हैं, कटहल स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदे का चीज़ है। इसको खाना चाहिए सभी आदमी को। इसमें फाइबर, प्रोटीन, पोषक भरपूर मात्रा में पाई जाती है। हम आपको दिखाते बनाते हुए, हमको टाइम नहीं था, हम नहीं दिखा पाए आप लोगों को। कटहल में कई तरह के खनिज होते हैं जो आपके अच्छे स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। इसमें विटामिन बी, पोटेशियम और विटामिन सी का बहुत मात्रा होता है। ये शरीर के लिए बहुत फायदे का चीज़ है। देखिए आप लोग, अगले वीडियो में हम आपको दिखाएंगे बनाते हुए कैसे बनाए हैं। ऐसे हम बताते हैं। इसको हम पहले निकाल लिए, धो लिए, इसको पहले काट लिए, फिर उबाल दिए, फिर मसाला दे के फिर इसको तल लिए। बनाना आसानी है, खाने में बहुत स्वाद आता है, बहुत टेस्टी लगता है। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर है, इसमें शरीर के लिए बहुत फ़ायदे हैं। इसको खाइएगा सभी आदमी, फेंकिएगा नहीं। गाँव सब में कहीं भी देखते हैं इसको फेंक देते हैं। अब जो कारण है फेंकने, बहुत फायदे का चीज़ है शरीर के लिए। अगले वीडियो में हम बनाते हुए डालेंगे, आप लोग देखिएगा। हम जल्दी में हम वीडियो नहीं बना पाए हैं, आप लोग को नहीं दिखाए वीडियो बनाते हुए का। बहुत टेस्टी लगता है खाने में, खाइएगा, बनाइएगा आप लोग। तब तक के लिए बाय।